ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅਰਥ ਵਿਸ਼ਰਾਮਾ ਸਹਿਤ ਹਲਕੀ ਜੀ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਜੋ ਲੜੀ ਚੱਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਅਗਲੀ ਪੌੜੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਭਰੀਏ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਉਤਰਸ ਖੇ। ਭਰੀਏ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਹੱਥ ਪੜਨਾ ਹੈ। ਭਰੀਏ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰਸ ਖੇ। ਬਹੁਤ ਸੌਖੇ ਜਿਹੇ ਅਰਥ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਸਮਝ ਆਉਣ ਕਿ ਜੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਜਾਂ ਸਰੀਰ ਲਿਬੜ ਜਾਏ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਧੋਤਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਧੋ ਕੇ ਉਸਦੀ ਮੈਲ ਉਤਾਰੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਮੂੰਹ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਤੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਏ ਉਹ ਧੋਏ। ਸਾਬੂਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਬੂਣ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ, ਸ਼ੁੱਧ ਉਚਾਰਨ ਹੈ ਸਾਬੂਣ। ਥੱਲੇ ਦੋ ਮਾਤਰਾਵਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਦੁਲੈਕੜਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਏ ਉਹ ਧੋਏ, ਕਿ ਜੇ ਕੋਈ ਕੱਪੜਾ ਵੀ ਮੂਤਰ ਨਾਲ ਗੰਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸਾਬੂਣ ਲਾ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਧੋ ਲਈਦਾ ਹੈ। ਭਰੀਏ ਮਤ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਪਾਪਾ ਕੈ ਸੰਗ, ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਬਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨਾ, ਪਾਪਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਪਾਪਾ ਮੀਨਸ ਪਾਪ, ਠੀਕ ਹੈ। ਪਾਪਾ ਕੈ ਸੰਗ ਉਹ ਧੋਪੈ ਵਿਸ਼ਰਾਮ, ਨਾਵੇਂ ਕੈ ਰੰਗ, ਨਾਵੇਂ ਨੂੰ ਵੀ ਬਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਭਰੀਏ ਮਤ, ਮਤ ਮੈਨੇ ਅਕਲ, ਠੀਕ ਹੈ। ਭਰੀਏ ਮਤ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਪਾਪਾ ਕੈ ਸੰਗ, ਕਿ ਮਨੁੱਖ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਜੇ ਪਾਪਾ ਨਾਲ ਮਲੀਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹ ਪਾਪ ਸਿਰਫ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਹੀ ਧੋਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ। ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਆਖਣ ਨਾਹੀਂ, ਨਾਹੀਂ ਨੂੰ ਬਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੀਂ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਲਿਖ ਲੈ ਚਾਹੋ। ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਚਾਰਨ ਚਾਹੋ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੇ ਅਸੀਂ ਦੋ ਪੁਣੇ 'ਤੇ ਦੇਖਣਾ ਜਾ ਅਜ਼ਕਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਰਿਆ ਵਾਚਕ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੱਥੇ ਕਿਰਿਆ ਵਾਚਕ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਅਸੀਂ ਮਾਤਰਾ ਜੋ ਲਾਸਟ ਅੱਖਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੋਏਗੀ ਉਹਨੂੰ ਉਚਾਰਨ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਹੈ ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਚਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਵਿਸ਼ਰਾਮ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਓ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਬਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਚਾਹੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹੇ ਨਾਨਕ, ਪੁੰਨੀ ਜਾਂ ਪਾਪੀ ਨੀਰਾ ਨਾਮ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪਾਪ ਨੀਰਾ ਕਹਿਣ ਮਾਤਰ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਪੁੰਨ ਔਰ ਪਾਪ ਨੇ, ਖਾਲੀ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਖਾਲੀ ਕਹਿ ਤਾਂ, ਪੁੰਨ ਔਰ ਪਾਪ ਉਹ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨੀ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪੁੰਨੀ ਔਰ ਪਾਪੀ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨੇ, ਕਿ ਜੋ ਜਿਹੋ ਜਿਹਾ ਕਰਮ ਕਰੇਗਾ ਤਿਹੋ ਜਿਹੇ ਸੰਸਕਾਰ ਆਪਣੇ ਉੱਧਰ ਉੱਕਰ ਲੈ ਜਾਏਗਾ, ਅਤੇ ਜੋ ਕੁਛ ਤੂੰ ਬੀਜ ਬੋਏਗਾ ਉਸਦਾ ਫਲ ਤੂੰ ਖਾਏਗਾ ਹੀ ਖਾਏਗਾ। ਆਪਣੇ ਬੀਜੇ ਅਨੁਸਾਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਹੁਕਮ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੇ ਘੇਰ ਅੰਦਰ ਪਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਇਸ ਪੂਰੀ ਪੌੜੀ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਸ਼ਾਇਦ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੈਲ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸਾਬਣ ਨਾਲ ਧੋ ਕੇ, ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਧੋ ਕੇ ਉਸ ਮੈਲ ਨੂੰ ਉਤਾਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਸਾਡੀ ਮਤ, ਸਾਡੀ ਅਕਲ, ਸਾਡੀ ਬੁੱਧੀ ਪਾਪਾਂ ਨਾਲ ਭਰੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਧੋਣ ਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਹੈ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰਨੀ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਧਾਰਨ ਕਰਨੇ। ਜੋ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜੋ ਪਾਪਾਂ ਵਾਲੀ ਬੁੱਧੀ ਹੈ ਉਹ ਸੱਚ ਹੋ ਜਾਏ, ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਏ, ਔਰ ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਖਾਲੀ ਕਹਿਣ ਦੇ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਰੀਅਲ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨੇ ਪੁੰਨ ਔਰ ਪਾਪ, ਸਾਡੇ ਕਰਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਨੇ, ਸਾਨੂੰ ਭੋਗ ਕੇ ਜਾਣੇ ਹੀ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਭਾਵ ਇਸਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮਨੁੱਖ ਵਿਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਮਤ ਮੈਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਮੈਲ ਨੂੰ ਸ਼ੁੱਧ ਸਰੂਪ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਵਿਛੜੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜੀਵ ਦੁਖੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਨਾਮ ਸਿਮਰਨ ਦੀ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਵਸੀਲਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਨਾਲ ਮੈਲ ਧੁੱਪ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਸਿਮਰਨ ਤਾਂ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਮੈਲ ਧੋ ਕੇ ਮਨ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾਲ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਰਚਨਾ ਦਾ ਅੰਤ ਪਾਣ ਨਹੀਂ, ਜੀਵ ਨੂੰ ਸਮਰੱਥ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦਾ। ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਜੋ ਨਾਮ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਧੋਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਪਾਪਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਅੰਤ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਅੱਜ ਇੰਨੀ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ ਜੀ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
सिखो शब्द प्यारियो जन्म मरण की टेक मुखे उजल सदा सुखी नानक सिमरत एक राम कली महला की जानंद एक ओंकार सतगुर प्रसाद आनंद पया मेरी माए सत गुरु मैं पा सतगुर सा पाया सहज से की मन वधिया वदाया राग रतन परवार परिया शब्द गावणिया शब्दोत गावो हरि के राम जनी वसाया कहे नानक आनंद होआ सतगुरु मैं पाया हे मन मेरे आ तू सदा रो हर नाले हर नाल रो तू मन मेरे दुख सब मिसारना अंगीकारो करे तेरा कारज सब सवार सब नागरा सम्राट स्वामी सो क्यों मनो विसारे कहे नानक मन मेरे सदा रो हर नाले साचे साहिबा क्या नहीं करते रे करता तेरे सब किछ है जिस देह सो पावे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन वसावे नाम जिनके मन वसिया वाचे शब्द कनेरे कहे नानक सच्चे साहिब क्या नहीं करते रे साचा नाम मेरा आधार साच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाय कर शांत सुख मन आए वसिया जिने इच्छा सब पुजाय सदा कुर्बान किता गुर बेटो जिस दिया ए वडियाया कहे नानक सुनो संतो शब्द करो प्यारो साचा नाम मेरा आधारो वाजे पंच शब्द कर सभागे कर सभागे शब्द वाजे करा जित कर सारिया पंच दोत दोत वास कीते काल कंटक मारिया तुर करम पाया तुझन को से नाम हर कहलागे कहे नानक तै सुख होवा तित कर अनहद वाजे आनंद सुनो वड भागियो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रभ पाया उतरे सगल विसूरे दुख रोग संताप उतरे सुनी सची बाणी संत साजन पै सर से पूरे गुरते जान सुनते पुनित कहते पवित्र सत गुर रिया भरपूर बिनवंत नानक गुर चरण लागे वाजे अनहद तुर सलोक पवन गुरु पाणी पिता माता तरत महात दिवस रात दोय दाई खेले सगल जगत चंगियाया बुरियाया वाचे धर्म हदूर करमी आपो आपनी के नेड़े के दूर जिनी नाम त्याया गे मशक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल जिनी नाम त्याया गे मशक्कत काल नानक ते मुख उजले केती छुट्टी नाल बोलो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह फतेह बोलो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह फतेह वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह तू ठाकुर तुम पहे अरदास तर प्रगासन दिन लिव लाग पागी जप्या प्रभ सोए नानक नाम रते सुखोए सेवक की मनसा पूरी भई सतगुर ते निर्मल मत लई जन को प्रभ होयो दयाल सेवा कीनो सदा निहाल बंधन काट मुकत जन भया जन्म मरण दुख परम गया इच पूनी सरदा सब पूरी रवरिया सत संग
मंजूरी जिसका साथिन लिया मिलाए नानक भक्ति नाम समाए सो क्यों बिसरे जे खाल न भाने सो क्यों बिसरे जे किया जाने सो क्यों बिसरे जिन सब किछ दिया सो क्यों बिसरे जे जीवन जिया सो क्यों बिसरे जे अगन में राखे गुर प्रसाद को बिरला लाखे सो क्यों बिसरे जे बिखते काढ़े जन्म जन्म का टूटा काढ़े पूरे तत एह बुझाया रब अपना नानक जन त्याया साजन संत करो ए काम आन त्याग जपो हर नाम सिमर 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 सुख पाओ आप जपो अब रह नाम जपावो भगत भाई तरिये संसार बिन भक्ति तन हो सी चार सरब कल्याण सुख निध नाम बुढ़ जात पाए विश्राम सगल दुख का होवत नाश नानक नाम जपो गुणतास जी प्रीत प्रेम रस चाओ मंतन अंतर सुहाओ नेत्रो पेक दरस सुख होए मन बिकसे सात चरण तोए गंजना के मंतन रंग बिल्ला को पावे संग एक बस दीजे कर मैया गुर प्रसाद नाम जप लिया की उपमा कही न जाए ना निकरया सर्व समाए प्रपक्षण दीन दयाल भगत वचन सदा कृपाल नाथ नाथ गोविंद गोपाल सर्व कटा करत प्रतपाल हाथ पुरक कारण करता भगचना के प्राण धारे जो जो जपे सो होए पुनीत भगत पाए लावे मन हीत हम निर्पुण्यार नीच अजान नानक तुमरी शरण पुरक भगवान सर्व बैकुंठ मुकत मोख पाए एक निमक हर के गुण गाए अनेक राज भोग बढ़ियाई हर के नाम की कथा मन पाई भोजन का प्रसंगीत रसना जपती हर नीत सुकरनी शोभा धनवंत हृदय बसे पूरन गुरमंत साध संग प्रभ देओ निवास सर्व सुख नानक परगास सरगुण निर्गुण निरंकार सुन समाधि आपन किया नानका आपे ही फिर जापे अष्टपदी जप कार्य कछु न तिष्ठेटा पापुन तब कहते होता जब धारी आपन सुन समात तब बैर विरोध के संकमात जब इसका भरण चेन न जापत तब हरक सो को किसे व्यापत जब आपन आप पार ब्रह्म जब आपन आप पार ब्रह्म तब मोका की सोवत परम आपन खेर आप वर्ती जा नानक करने हार न दूजा जब होवत प्रभ केवल धनी तब मुकत को किसको गनी जब एक के हर अगम अपार तब नरक सुरक को कौन उतार जब निर्गुण प्रभ सैद सुबाए तब शीर्षकत कहो कि ठाए जब आपे आप अपनी जोतरे तब कवन निडर कवन का डरे आपन चलित आप करने हार नानक ठाकुर अगम अपारे अविनाशी सुख आपन आसन दह जन्म मरण को का विनाशन जब पूरन करता प्रभ सोए तब जम की त्रास कहो कि सोए जब अभिकत अगोचर प्रभ एका तब चित्र गुपत किस पूछत लेखा जब नाथ निर्जन अगोचर अगाधे तब कौन छुटे कौन बंधन बाधे आपन आप ही अचरजा नानक आपन रूप आप ही उपजा जय निर्मल पुरक पुरक पथ होता तै बिन मैं कहो क्या तोता जय निर्जन निरंकार निर्वाण जय निरंजन निरंकार निर्वाण तै कौन को मान कौन अभिमान जय स्वरूप केवल जगदीश तै छल छिदर लगत कहो किस जय ज्योत स्वरूपी ज्योत संग समावे तै किसे भूकवन तृप्तावे करन करावन करने हार नानक करते का नाए शुमार जब अपनी शोभा आपन संग बनाई तब कवन माए बाप मित्र सुत पाई जय सरब कला आपे परवीन नह बेद कतेब कहा कोचीन जब आपन आप उर्धारे तो सगन अब सगन कहा बिचारे जय आपन उच आपन आप नेरा नह कौन ठाकुर कौन कहिए चेरा विस्मन विषम रहे विस्मात नानक अपनी का जानो आप जय अचल अछेद अभेद समाया हुआ किसे भी आपत माया आपस को आपे आदेश ते गुण का नाही परवेश जय
रह एक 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 भगवंता कौन चिन किस लागे चिंता जय आपन आप पतियारा कौन कथे कौन सुनने हारा बहु बेअंत ऊंच ते ऊंचा नानक आपस को आप पहुंचा जय आप रचियो पर पंच अकार ते गुण में कीनो विस्तार पाप पून ते बही कहावत को नरको सुरग बंचावत आल जाल माया जंजाल हमे मोह भरम बह पार सुख मान अपमान अनेक प्रकार की ओ बख्यान आपन खेल आप कर देखे खेल संकोच तो नानक के जय अभिगत भगत है आप जय पसरे पासार संत प्रताप वो पाक का आपे तनी उनकी शोभा उन्हों बनी आपे कौतक करे अनंत जोग आपे रस को गन्य जोग जिस पावे तिस आपन नाई लावे जिस पावे तिस खेल खिलावे विश्व मारे अथाह गन्ते अतोले जो बुलावो त्यो नानक दास बोले सलो जी चंद के ठाकुरा आपे वर्तन हार नानक एको पसरिया दूजा कह दृष्टार अश्वली आप कते आप सुनने हार आपे का विस्तार जातिस पावे तो श्रेष्ठ रूपाए आपने पाणे लय समाए तुमते बिन नहीं किच खोई आपन सु सब जगत परोए जाको प्रभ जियो आप बुझाए सच नाम सोई जन पाए सो समदर्शी तत का बेता नानक सगल श्रेष्ठ का चेता जी जन सब ताके हाथ दीन दयाल नाथ को नाथ राखे तिस कोई न मारे सो मुआ जिस मनो बिसारे तिस तज अवर कहाँ को जाए सब सिर एक निरंजन राय जी की जुगत जागे सब हाथ अंतर बाहर जानो साथ निदान बेअंत पार नानक दास सदा बलिहार पूरन पूर रहे दयाल सब ऊपर हो वत कृपाल अपने कर्तव्य जाने आप अंतर जामी रहो बेआप पाले जीवन बहु बात जो जो रचियो सो तिसे तियात पावे तिस लय मिलाए पंगत करे हर के गुण गाए मन अंतर विश्वास कर मानिया करनहार नानक एक जानिया जन लागा हर एक के नाई इसकी आस न बिरथी जाए सेवक को सेवा बन आई हुकम बूझ परम पद पाई इससे ऊपर नहीं विचार जाके मन बसिया निरंकार बंधन तोर बहे निर्वैर अंदिन पूजे गुर के पैर लोक सुखिए पर लोक सुहेले नानक हर प्रभ आप मिले सार संग मिल करो आनंद गुण गावो पर परमानंद राम नाम तत् करो विचार दुर्लभ देखा करो उधार अमृत बचन हर के गुण गाओ प्राण तरन का ये सुहाओ आठ पहर प्रभ पेखो नेरा मिटे अज्ञान बिन से अंधेरा सुन उपदेश हृदय बसावो मनी छे नानक फल पावो पलक पलक दुई ले सवार राम नाम अंतर उतार पूरे गुर की पूरी दिखिया जिस मन बसे ते साज परिख्या मंतन नाम जपो लिव लाए दूर दरद मन ते पहुँचाए सच व्यापार करो व्यापारी दर के निभे खेप तुम्हारी एका टेक रखो मन माए नानक बहु ना आवे जाए तिससे दूर कहाँ को जाए उबरे राखन हार त्याए निरपो जपे सगल बो मिटे प्रभ कृपा ते प्राणी छुटे जिस प्रभ राखे तिस नाही दुख नाम जपत मन हो सुख चिंता जाए मिटे अहंकार तिस जन को कोई न पचन हार सिर ऊपर ठा डा गुर सूरा नानक ताके कारज पूरा मत पूरी अमृत जाकी दृष्ट दर्शन पे का तो दृष्ट चरण कमल जाके अनूप सफल दर्शन सुंदर हर रूप तन सेवा सेवक परवान अंत जामी पुरक प्रदान जिस मन बसे सो होत निहाल ताके निकट ना आवत काल अमरे पए अमरा पद पाया साध संग नानक हर त्याया सनो ज्ञान अंजन गुरिया अज्ञान अंधेर विनाश हर कृपा ते संत पेटिया नानक मन पर गास अश्वदी संत संग अंत प्रतीठा नाम प्रभु का लागा मीठा सगल सामग्री एक कट माए अनेक रंग नाना दिशाए अनेक रंग
नौनी अमृत प्रभ का नाम देहि मैं इसका विश्राम सुन समाद अनते नाद कहना चाहिए चल विस्माद देखिया जिस आप दिखाए नानक तीजन सोझी पाए सो अंत सो बार अनंत कट कट ब्या प्रया भगवंत माया पाश प्याल सर्व लोक पूरन प्रतपाल बंतिन पर्वत है पार ब्रह्म जैसी आज्ञा तैसा कर्म और पड़ी भी संतर माए चार कुंड जिसे समाए जिससे भिन्न नहीं कोठाओ प्रसाद नानक सुख पाओ वेद पुराण सिमरत में देख सस्य शून्य खतर में एक वाणी प्रभ की सबको बोले आप डोलना कबू डोले सर्व कला कर खेले खेल बोल न पाइये गुण है अमोल सर्व ज्योत में जाकी ज्योत तारे ओ स्वामी ओत पोत गुर प्रसाद परम का नास नानक तिन में ए विशास संजना का पिखन सब ब्रह्म संजना के हृदय सब तरम संजना सुने सो वचन सर्व व्यापी राम संग्रचन जिन जाता तिस किए रहत सद वचन साधु सब कहत जो जो होए सो ई सुख माने करन करावन हार प्रभ जाने अंतर बसे बाहर भी ओ है नानक दर्शन देख सम्मोही आप सत किया सब सत तिस प्राप्ति सगली उत्पत्त तिस पावेता करे विस्तार तिस पावेता एक अंकार अनिक कला लिखी ना जाए जिस पावे तिस लय मिलाए कवन निकट कौन कहिए दूर आपे आप पर पूरे अंतर्गत जिस आप जनाए नानक तिसन आप बुझाए सर्व भूत आप वर्तारा सर्व नैना पे खनहारा सगल सामग्री जाका तना आप पंच सापे सुना आमन जानी खेल बनाया आज्ञाकारी की नी माया सबके मद अलिपत रहे सबके मद अलिपतो रहे जो किच कहना सु आपे कहे आज्ञा आवे आज्ञा जाए नानक छापा में तले समाए इससे होए सो ना ही बुरा और एक कहो कि न कच करा आप पलाकर तू तकनी की आपे जाने अपने जी की आप सच तारी सब सच आप सच तारी सब सच ओत पोता पन संगराच ताकि गतमित कहीं न जाए दूसर होए ता सोझी पाए तिसका किया सब परवान गुर पर सानन के जाने जो जाने तिस सदा सुख होए आप मिलाए ले प्रभ सोए ओ तने वंते कुले वंते पते वंते जीवन मुकत जिस हृदय भगवंत तन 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 जन आया जिस प्रसाद सब जगत तराया जनियावन का इह सुआओ जन के संग चित आवे नाओ आप मुकत मुकत संसार नानक तिस जन को सदा नमस्कार पूरा प्रभ आराध्या पूरा जाका नाओ नानक पूरा पाया पूरे के गुण गा अष्टपदी पूरे गुर का सुन उपदेश सा सा सिमरो गोविंद आनंद की उतरे चिंद आसनिति आगो तरंग अंजना की तुर्मन मंग आप छोड़ बेंती करो सासंग अगन सागर तरो हर तन के पल्यो पंडार गुर पूरे नमस्कार खेम कुशल सहजानंद सासंग पच परमानंद नरक निवार उधारो जियो गोविंद अमृत रस पियो चित चित वो नारायण एक रूप जाके रंग अनेक गोपाल दामोदर दीन दयाल दुपंजन पूरन कृपाल सिमर सिमर नाम पारंबार नानक जी का ए आधार उत्तम श्लोक साध के बचन एक लाल ए रतन सुनत कमावत हो तुधार आप तेरे लोके निस्तार सफल जीवन सफलता का संग
राखे मल्ला गाहे रंग जय जय शबद अनाहद वाजे सुन सुन अनंत करे प्रभु गाजे प्रगटे गोपाल महान के माथे नानक उदरे दिन के साथे शरण जोग सुन शरणी आए हर कृपा प्रभु आप मिलाए मिट गए बैर पए सब रेन अमृत नाम साथ संग लेन सुप्रसन्न पए गुरुदेव पूरन होई सेवक की सेव आल संचाल बिकारते रहते नाम नाम सुन रसना कहते कर प्रसाद दया प्रभु तारी नानक निपरी खेप हमारी प्रभु की उस्तत करो संत मीत आप धाने का घर सी सुख मनी सहज गोबिंद गुण नाम जिस मन बसे सो हो निधान सर्व इच्छा ताकी पूरन होए प्रधान पुरख प्रकट सब लोए सब तीउच पाए स्थान मोह न होवे आवन जान हर तन खार चले जन सोए नानक किसे पर आपत होए खेम शांत रिद नवनिद बुद्ध ज्ञान सर्व तै सिद्ध विद्या तप जोग प्रभ ध्यान ज्ञान से श्रुतम स्नान चार पदार्थ कमल परगास के मद सगलते उदास सुंदर चतुर तत् का बेता सुंदर शी एक दृष्टिता एह फल तिस जन के मुख बने गुरु नानक नाम बचन मन सुने एह निधान जपे मन कोई सब युग में साखी गत होए सगल मता केवल हरे नाम गोविंद भगत के मन विश्राम कोट अपराध साध संग मीटे संच गिरे पाते जमते छूटे जाके मत करम प्रभ पाए साध शरण नानक दे आए जिस मन बसे सुने लाए तिस जन आवे हर प्रभ चीत जन्म मरण साका दुख निवारे सुलभ दे सत्कार उधारे निर्मल शोभा अमृत ताकी वाणी एक नाम मन माहे समानी दुख रोग बिन से परम साध नाम निर्मलता के करम सब ते ऊंचता की शोभा बनी नानक एह गुण नाम सुख मनी सब ते ऊंचता की शोभा बनी नानक सब ते ऊंचता की शोभा बनी नानक एह गुण नाम सुख मनी सब ते ऊंचता की शोभा बनी नानक एह गुण नाम सुख मनी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव फिर संकट जो निकर बिनायो जपियो जिन अर्जन देव जपियो जिन अर्जन देव जब लो नहीं पागल लारे उदय जब लो नहीं पागल लारे सब लो फ्रम से फिर ते बोतायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव गुरु फिर संकट जो
ने कर बनायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन कल कोर समुद्र में बूढ़त थे कल कोर समुद्र में बूढ़त थे सब मिट है नहीं रे पछतायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव फिर संकट जोन गर्भ ना आयो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव गुरु सच विचार यह मथुरा सच विचार यह मथुरा जगतारन को अवतार बनायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव गुरु फिर संकट जोन गर्भ नायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव गुरु जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से सोई सोई देवे जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने चतुर दिशा की नौ बल अपना चतुर दिशा की नौ बल अपना सिर ऊपर कर तारियो जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से कृपा कटाके अवलोकन की नौ कृपा कटाके अवलोकन की नौ दास का दुख बिदारियो जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से हरजन राखे गुर गोविंद हरजन राखे गुर गोविंद राखे गुर गोविंद जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से कंठ लाए अब गुण सब मिटे कंठ लाए अब गुण सब मिटे ज्ञान पुरख बख्शंद जो मांगे ठाकुर अपने जो मांगे ठाकुर अपने सोई सोई देवे जो मांगे ठाकुर अपने जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से सोई सोई देवे जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से नानक दास मुख ते जो बोले नानक दास मुख ते जो बोले यहाँ हुआ सच होवे जो मांगे ठाकुर अपने से जो मांगे ठाकुर अपने से पाए कहे जब ते तुमरे तब ते कौ आख तरे नहीं आने राम रहीम पुराने पुराने अनेक कहे मत एक न मान्यो सिमरत शास्त्र वेद सब बहु वेद कहे हम एक न जान्यो श्री अस्पान कृपा तुमरी कर मैं न कहो सब तो बकाने दोरा सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार भाई गए की लाज से गोविंद दास तुहार दोरा सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार गए की लाज से गोविंद दास तुम्हार याद वाहे गुरु जुगाद वाहे गुरु है दीवाहे गुरु हो सिवाहे गुरु आद वाहे गुरु जुगाद वाहे गुरु है दीवाहे गुरु हो सिवाहे वाहे गुरु जुगाद वाहे गुरु जुगाद वाहे गुरु है भी वाहे गुरु हो सिवाहे गुरु है भी वाहे गुरु हो सिवाहे गुरु आ
ਗੁਰ ਨਾਨਕ ਲਈ ਤਿਆ ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੁਰ ਤੇ ਅਮਰ।